हे व्हाट्सअप गाइस, दिस इज़ द सूर्या कुंग फू। और जैसा कि आपको पता है ये वीडियो की तीसरी सीरीज़ है जो मैंने आपको बताया, जो हमने स्टार्ट करी थी ट्रेडिशनल शाओलिन कुंग फू ट्रेनिंग, जिसमें मैं आपको एक ट्रेडिशनल ट्रेनिंग करा रहा हूँ जो चाइना में मास्टर्स कराते हैं, जो एक मार्शल आर्टिस्ट को करनी चाहिए। ये ABCD है मार्शल आर्ट की। अगर आपको ये ढंग से आता है देन इट विल बी रियली ईजी फॉर यू टू लर्न मार्शल आर्ट। नाउ ये वीडियो में मैं बताऊंगा हाउ टू डू फूबू। इससे पहले 2 वीडियो बन चुकी है, आपको मैं बता देता हूँ हाउ टू डू माबू, हाउ टू डू कुंबू। अगर आपको ये चेक करनी है, ये इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नाउ द थिंग इज़, ये वाली मूव फूबू एक्चुअल में हल्की सी ट्रिकी और हल्की सी मुश्किल है। सबसे ज़्यादा मुश्किल है माबू, जिसमें पैरों में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आता है। उससे सबसे ज़्यादा इजी है कुंबू, देन बीच में आता है फूबू। नाउ इससे अगर आपको करना है और आपके पैर में ज़्यादा जान नहीं है, सो मैं आपको रिकमेंड करूँगा अपनी वीडियो हाउ टू हैव स्ट्रॉन्गर एंड मस्कुलर लेग, उसकी लिंक ये रही। सो अगर आपको लगता है कि आपके पैर वैसे ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आप ये मूव अपने आप कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम, सो प्लीज़ डू इट, गिव इट अ ट्राई। एंड या सो इस वाली चीज़ के ये मूव है, इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, इसके बेनिफिट्स काफ़ी सारे हैं। फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ, बैलेंस, मोबिलिटी, एजिलिटी, ये सभी इंक्रीज़ होगी। एंड इसके साथ अगर आपके पैर वीक हैं एंड अगर आपकी सेक्सुअल पावर थोड़ी सी कम है तो उसको भी बढ़िया बना देगी ये। फूबू करने के लिए सबसे पहले आपको अपने पैरों के बीच में एक इक्विलैटरल ट्रायंगल फॉर्म करना है। हाफ स्ट्रेच करके एक इक्विलैटरल ट्रायंगल फॉर्म करेंगे रफली। नाउ स्टेप 2 इज, पहले एक इक्विलैटरल ट्रायंगल जैसे हमने फॉर्म करा था स्टेप 1 में, पहले वो करके एक साइड हम बैठेंगे। फॉर मी इट्स माई लेफ्ट साइड, सो मैं अपने लेफ्ट साइड में बैठ के अपने जो मेरे पैरों के पंजे हैं वो मेरी चेस्ट की तरफ फेस करेंगे। जिस तरफ मेरी चेस्ट फेस कर रही है, मतलब मेरे सामने, वहाँ पे मेरे पंजे फेस करेंगे। एंड जो मेरा पैर है सामने वाला वो सीधा रहेगा एंड अपने मैं पूरे पैर पे ढंग से बैठूंगा, पूरा ढंग से। सो दिस इज द फूबू। नाउ अब एक और बार करके बताता हूँ। इक्विलैटरल ट्रायंगल, अपने एक साइड पे पूरा बैठना है, हाफ नहीं, पूरा नीचे बैठना है। मेरे पंजे मेरी चेस्ट की तरफ फेस करेंगे, जहाँ पे मेरी चेस्ट है, पैर सीधा, और इस पैर पे मैं पूरा बैठूंगा। नाउ ये थी हमारी हाउ टू डू फूबू की ट्यूटोरियल। नाउ इसमें अब आपको मैं शो करने वाला हूँ हाउ टू डू सम वेरिएशन। वैसे आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं फ्यूचर में इसकी वीडियो बनाऊंगा। सो ये रहे कुछ बढ़िया से ऑसम फुल ऑफ ऑसम वेरिएशन। प्लीज़ इसे देखो, अगर आप कर सकते हो तो प्लीज़ ट्राई करो। नाउ ये वेरिएशन तो हो गए। लेट अस डिस्कस अबाउट सम अवॉइड्स, सम डू नॉट्स। क्योंकि लोग इस मूव को, फूबू को करने के टाइम बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स करते हैं, बिकॉज उनके पैर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, उनकी लोअर बैक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, उनकी कोर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। उसकी वजह से ये नीचे होल्ड करना थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट हो जाता है। ये मिस्टेक्स देखो, ट्राई करो ना करने की। अगर आप होल्ड नहीं कर पा रहे तो थोड़ा सपोर्ट लो, अदर एक्सरसाइज करो, जैसे मैंने आपको लिंक बता रखी है, लिंक दे रखा है, इन सभी को देखो, अपने पैर को स्ट्रॉन्ग करो एंड अवॉइड दीज मिस्टेक्स। क्योंकि अगर आप ये मिस्टेक्स करते हो तो इट्स नॉट गुड, आप इसकी फुल पोटेंशियल नहीं ले पाओगे। सो दीज आर द मिस्टेक्स। सो फूबू मिस्टेक नंबर 1, स्टैंडिंग टू हाई। फूबू में आपको बिल्कुल नीचे बैठना है, ऊपर आपने बिल्कुल नहीं रुकना। आपकी थाई अलाउ नहीं करेगी, लेकिन इसमें आपको पूरा बैठना है। नाउ जो दूसरी मिस्टेक है वो बहुत कॉमन मिस्टेक है। फूबू करने के टाइम जिस साइड आप बैठे हैं वो हील आपकी उठी रहती है। दैट इज़ अ प्रॉब्लम। जब भी आप ये करो, इसमें आपकी हील पूरी नीचे रहनी चाहिए। स्टार्टिंग में करने में थोड़ा टाइम लगेगा, बट इससे आप प्रैक्टिस करके अपनी हील को नीचे बैठाना सीखिए। नाउ जो थर्ड प्रॉब्लम ये है बिगनर्स के साथ, वो है कि वो चेस्ट बिल्कुल नीचे रखते हैं। सो चेस्ट को बिल्कुल सीधा रखना है। दैट्स इट। So that is it for today guys, and that is it for the series. इसके एडवांस सीरीज़ भी है। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी सीरीज़ कैसी है। माबू कुंबू फूबू इज़ बेसिक। इसके बाद काफ़ी सारे स्टांस हैं, कुंग फू के काफ़ी सारे स्टांस हैं जो थोड़े से मुश्किल है।
कुंगदांग फू, लालांग फू, सैफू, चोफांग, शाओलिन कुंबू, हंटिंग पू, बहुत सारे हैं, बहुत सारे। मैं नाम लेता रहूँगा, बोलोगे कि भाई ये कौन सी गाली दे रहा है, बट ये इसके चाइनीज़ नाम है, जो इसे चाइनीज़ में जो ट्रेडिशनली जो मास्टर कहते हैं वो नाम है। और मैं बता रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ, बहुत कम यूट्यूब में लोग हैं जिनको इनके रियल नेम पता होंगे। सभी को इसे हॉर्स स्टैंस बोलेगा, कोई बोलेगा हाफ स्टिचिंग, कोई बोलेगा लंजेस, बट नो वन नोज द चाइनीज़ नेम, द ट्रेडिशनल नेम ऑफ दीज squats, oh sorry, no one knows the name of these stances. And without making video longer, let's finish it. So see you, bye bye.